अस्सलामुअलैकुम औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ खांसी। सब लोगों को खांसी बहुत ज़्यादा आती है, इसकी रेसिपी। डॉक्टर्स के पास जा के इंसान थक जाता है, इसीलिए मैं ये आज बना रही हूँ। सिर्फ 1 चम्मच ये है अदरक को थोड़ा सा पीस लिया है मैंने, और इसको अब थोड़ा सा खुश्क होने देंगे। अब हम इसमें डाल रहे हैं गुड़। इतना 1 छन्नी मैंने गुड़ लिया है। थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे, सिर्फ ये 1 चम्मच। सिर्फ इतनी सी हल्दी पाउडर, और इसमें ऐड ये इतना सा काला नमक डालेंगे, और इसमें इतना सा घी डालेंगे हम इसमें। और दिन में 2 टाइम बच्चों को दें, और इंशाल्लाह इससे आपके बच्चों की खांसी दूर हो जाएगी। ये देखिए।